बादल जी ने आपके लिए एक प्यार भरी शायरी लिखा है। मेरी जान जरा ध्यान से सुनिएगा। मेरी जान, कभी ये मत सोचना कि याद नहीं करते हैं हम। कभी ये मत सोचना कि याद नहीं करते हैं हम। रात की आखिरी और सुबह की पहली सोच हो तुम, पहली सोच हो तुम। लोग सूरत पे मरते हैं मेरी जान, लोग सूरत पे मरते हैं, लेकिन मुझे तो आपकी आवाज़ से भी प्यार हो गया है। आपकी आवाज़ से भी प्यार हो गया है। आई लव यू मेरी जान, आई लव यू टू।